बताने वाले हैं कि प्यार का इजहार कैसे करें, प्रपोज कैसे करें। लेकिन जरा रुक जाइए, आप सोच रहे हैं कि यार मुझे तो उससे बात करने में डर लगता है, तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे किसी से अपने प्यार का इजहार करें बिना उससे बात किए। क्योंकि अक्सर लोग सोचते हैं कि अगर मैं उसे प्यार का इजहार करूँगा तो वो मेरा मजाक उड़ाएगी या फिर मुझ पे हंसेगी। तो अगर आप भी ऐसे हो जिसे प्यार का इजहार तो करना है लेकिन मुंह से बोलना नहीं है, मतलब बिना कहे, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आज कुछ आपको ऐसे टिप्स बताऊंगी, इनमें से कोई भी चीज़ करके आप किसी को अपने प्यार का इजहार कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। अब चलो बताते हैं। नंबर 1, अलग नाम से बुलाए। अगर आप चाहते हो कि किसी को अपने प्यार का इजहार करना, अब बातें तो होती होंगी ना, तभी ना प्यार का इजहार करना चाहते हो, तो एक काम करो, सिर्फ ऐसे क्यूट नाम से बुलाओ। जैसे चिढ़ाने वाला नेम से नहीं, जैसे कि मोटी या सूखी मिर्ची ऐसा नेम से नहीं, जैसे कि बाबू, सोना, इस टाइप का। हाँ मुझे पता है कि थोड़ा सा ये टीनेज वाला हो जा रहा है, लेकिन अगर आप इजहार करना चाहते हो प्यार का बिना बात किए तो थोड़ा क्यूट नेम से बुलाओ। और इसे एक लव नेम कहा जाता है, यूँ कहे तो इसे एक सीक्रेट नेम भी कहा जाता है, जो कि सिर्फ आपको और आपकी पार्टनर यानी साथी को ही पता होगा, इससे ज़्यादा किसी को नहीं होगा। इस बात का ध्यान रखना। नंबर 2, हाथों पे किस करें। अब देखो ये चीज़ आप तभी कर सकते हो जब वो आपसे थोड़ी सी क्लोज हो। अब ऐसा नहीं कि अनजान है और जाके कर दिए ना, जूते चप्पल आपको अलग से पड़ेंगे, पूरा पब्लिक आपको पकड़ के देगी। इसीलिए अगर बातचीत होती है, आप उसके हाथ पकड़ने में कंफर्टेबल है वो, तो आप कभी उसके हाथों पे किस कर सकते हो। इस तरह से वो समझ सकती है, यस वो इस चीज़ से समझेगी कि आप उसे प्यार करते हो। ऐसा ही कोई ये सब चीज़ नहीं करता है। नंबर 3, जब आप उसके साथ हो ना और अकेले में कोई ना हो, तब आप उसके पास जाए। उसको अगर आप कभी उसके हाथ नहीं पकड़े हैं, अगर ये चीज़ उस चीज़ से लागू करें, उस दोस्त से जिसके आप कभी उसका हाथ नहीं पकड़े, तो जाकर उसके हाथों को पकड़े। अचानक से अगर आप उसके हाथ पकड़ोगे वो थोड़ा डरेगी। इस चीज़ का ध्यान देना कि वो कंफर्टेबल है या नहीं। और जब आप उसके हाथ पकड़ोगे तो ये बोलोगे, पता है मुझे तुम्हारे साथ रहना बहुत अच्छा लगता है। वो साथ में सोचेगी कि शायद आप उसे प्रपोज कर दो, लेकिन बस इतना बोलना कि मुझे आपके साथ रहना ना बहुत अच्छा लगता है, तुम मेरे लिए स्पेशल हो बहुत ज़्यादा। बस इतना बोलना, वो समझ जाएगी कि आप उसे अपने दिल की बात कर रहे हो। 4 नंबर चीज़ है कि उसके साथ कुछ हॉलीडे प्लान करें। जैसे कि आप कहीं रेस्टोरेंट में जा सकते हो, मूवी देखने जा सकते हो। यस मूवी टिकट बंद है तो ये चीज़ आप जब मूवीज़ खुल जाएगी तब भी ट्राई कर सकते हो कि कुछ ऐसे हॉलीडे प्लान करें जहाँ पर आप अपने दोस्तों के साथ नहीं जाकर सिर्फ उसके साथ जाए, यानी कि उसे इस चीज़ को समझाए कि आप उस पर इंटरेस्टेड हो। ये सब चीज़ों से आप समझा सकते हैं। नंबर 5 चीज़ है स्माइल। अब स्माइल से क्या किसी को अपने दिल की बात बताया जा सकता है? आप बोलोगे शायद नहीं, लेकिन एक बात बताऊं, जब कोई आपको देख के स्माइल करता है ना तो बहुत अच्छा फीलिंग होता है। तो आप अगर ऐसे हो ना कि आप अपने बॉडी लैंग्वेज ऐसे करें कि जब वो लड़की आपके सामने हो अच्छी सी स्माइल दो, इस चीज़ से वो समझ सकती है कि आप उसके तरफ अट्रैक्ट हो। अब देखो अट्रैक्ट वाला ही चीज़ समझ सकती है। स्माइल के साथ ये चारों में से कोई पॉइंट जो मैंने पहले बताया वो भी आपको करना जरूरी होगा। अब 6 नंबर चीज़ है कि स्पेशल फील कराए। ये स्पेशल आप कैसे फील करा सकते हैं? आप उसे कुछ सरप्राइज दे सकते हैं, कुछ ऐसा गिफ्ट जिसके लिए उसे लगे कि वाओ मैं बहुत स्पेशल हूँ उसके लिए। जैसे कि एग्जांपल दूँ, उसका बर्थडे है, आप एक काम करना, एक छुआरा टाइप का आता है जो ऐसे बैंड टाइप का होता है, वो बहुत अच्छा लगता है लड़कियों को। इस तरह का छोटा गिफ्ट आप दे सकते हो, उससे ये फील होगा कि मैं उसके लिए बहुत ही स्पेशल हूँ। आप इस चीज़ को कर सकते हो। और नंबर 7 चीज़ है, एक चीज़ आप उसी चीज़ को नहीं करो। अगर आपको लगता है कि धीरे धीरे रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना है तो बस आई कांटेक्ट करते रहो। जब भी उसे देखो, अगर वो कंफर्टेबल है तो, अब कोई ऐसे नहीं कि अनजान लड़के से आप ये चीज़ ट्राई कर दो, लेकिन अगर वो कंफर्टेबल है ना तो अब बस इतना करना कि हमेशा उसे देखना, और जब आंखें मिले तो मुस्कान कर देना। ठीक है, हमेशा उसे देखते रहना जब वो आपके साथ रहे, और आंखें मिले तो मुस्कान कर देना। अगर वो स्माइल दी ना तो ये आपके लिए पॉजिटिव साइन है, वो समझ रही है कि आप उसे प्यार का इजहार कर रहे हो, और वो भी अगर स्माइल दे रही है तो यस ये बोल रही है। तो दोस्तों ये 7 चीज़ थे, आप 2 या 3 चीज़ ट्राई कर सकते हो। अगर पॉजिटिव रिजल्ट आए तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, बिना कहे उसे प्रपोज भी कर दोगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना यार। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो या ना करो, लेकिन वीडियो के नोटिफिकेशन मिलाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि मेरे सारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मैं आपसे मिलती हूँ फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा, टेक केयर, आई मिस यू एंड डोंट फॉरगेट टू लिसन मी। बाय।